हेलो गाइस, यहाँ पे 5 ट्रक्स रखे हुए हैं। इन ट्रक्स का ट्रेन से वर्सेस कराएंगे। देखते हैं ये 5 ट्रक्स ट्रेन को रोक पाती है फिर नहीं। अब वहाँ पे ट्रेन है। अब यहाँ पे आके देखेंगे। ये स्टार्ट किया, वो आ रही है ट्रेन आ रही है और ये ठोका। ओह माय गॉड, या उड़ा ट्रक।